अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मून टेक पर आप लोगों को वेलकम। ये मेरे चैनल की फ़र्स्ट वीडियो है मून टेक पर, और आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और अमेजिंग होने जा रही है। आज मैं एक चीज़ के अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ, वो है GK100 का कीबोर्ड। GK100 कीबोर्ड RGB केसिंग में है। इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका डिटेल्ड रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और लेकिन इससे पहले आप मेरे चैनल मून टेक को जल्दी से कर दें सब्सक्राइब और बेल के आइकन को कर दें क्लिक। तो चलें फ्रेंड्स, टाइम ज़ाया किए बगैर ही हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने चैनल की फर्स्ट वीडियो को। और आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने स्किप बिल्कुल भी नहीं करनी, वीडियो कंप्लीट वॉच करनी है। तो ये देख सकते हैं GK100 कीबोर्ड है, अमेजिंग कीबोर्ड RGB केसिंग। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। यहाँ से जनाब हम लोग इसको ओपन कर लेते हैं, और ये ओपन करके यहाँ से ओपन होगा ये, और ये ओपन हो गया। और ये जनाब ये देख सकते हैं जी कीबोर्ड, ये इसका बॉक्स है, ये कीबोर्ड है, और बहुत ही अमेजिंग और यूनिक स्टाइल में है। और मैं आप लोगों को दिखा दूँ। सबसे पहले इसकी वायर की बात करते चलूँ तो 1.5 सेंटीमीटर की इसकी ये सिर्फ वायर है, और मतलब CPU अगर थोड़ा दूर भी है तो आप इजीली इसको लगा सकते हैं उसमें, और थोड़ा दूर बैठ कर भी यूज़ कर सकते हैं। ये देख सकते हैं। वैसे ये कि टेबल के लिए यूज़ होता है। उसके बाद सारे कीवर्ड्स हैं इसमें। ये एक कीवर्ड मतलब जो है ये उतर भी सकता है, और इसकी जगह आपने कोई स्पेशल कीवर्ड लगाना हो तो वो भी लगा सकते हैं। उसके बाद फ़िलहाल तो ये कनेक्ट नहीं है, नहीं तो मैं इसकी लाइट्स ऑन करके दिखाता। चलें इसको रखते हैं हम साइड पर, और बॉक्स पर आते हैं। बॉक्स पर सारी डिटेल मेंशन है, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। हमने कीबोर्ड रख दिया है साइड पर। चलें जी, ये देख सकते हैं जी, गेमिंग मैकेनिकल बैक लाइटिंग कीबोर्ड है ये जो GK100 है। उसके बाद इसमें विद कलरफुल लाइट्स 3 लाइट्स आती हैं इसमें। एक लाइट है इसमें ब्लू कलर की, एक रेड कलर की, एक ग्रीन कलर की। ये जो इमेज बनी हुई है कीबोर्ड की, ये आप देख सकते हैं सेम एज इट इज़ ही वो चलेगा जो मैंने आप लोगों को अनबॉक्सिंग करके दिखाई है। और इसके बाद दूसरी चीज़ मैं इसकी बात करते चलूँ, बहुत ही कंफर्टेबल है, रिलैक्स है, मतलब ज़्यादा वो करते हैं हाथ दर्द नहीं करते, बिल्कुल इजी टू यूज़ है। आप कंफर्टेबल होकर यूज़ कर सकते हैं रिलैक्स होकर। उसके बाद एक और बात करते चलूँ, इसमें जो केबल लेंथ मैंने आप लोगों को बता दी, और कीवर्ड्स कितने हैं इसमें। कीबोर्ड 104 कीज़ हैं इसमें। कितनी कीज़ हैं इस कीबोर्ड में? 104। और ये एक प्लस पॉइंट भी है कि आप अपनी मर्ज़ी से उतार के कोई भी लगा सकते हैं, तो मतलब अनलिमिटेड ही हो गई ना। अपनी मर्ज़ी है, जितने भी कीज़ हैं आप अपनी मर्ज़ी से लगा सकते हैं जहाँ मर्ज़ी। उसके बाद यूजिंग द कीबोर्ड डिज़ाइन ट्राई कलर बैकलाइट अफेक्ट फैशन कूल इन यूज़ कैन यू लाइट यू डाउन। तो चलें जी, आप लोगों को आई होप समझ आ गया होगा GK100। अब इसकी प्राइस की बात करता हूँ। इसकी प्राइस जस्ट 2500 PKR है, और ये आप लोगों को इजीली ऑनलाइन किसी भी वेबसाइट से जो GK100 वाला मिल जाएगा इजीली। मैं आप लोगों को प्रेफर ये करूँगा कि अगर आप लोगों ने लेना तो आप खुद मार्केट विज़िट करके ले लें, और उसको बोलिएगा कि GK100 गेमिंग मैकेनिकल RGB केसिंग में जो कीबोर्ड है वो हम लोगों को दिखाए, तो वो आप लोगों ने परचेज़ करना है। वो 2500 से 3000 की रेंज में आप लोगों को इजीली मिल जाएगा। वैसे RGB केसिंग में कीबोर्ड बहुत महंगे हैं, एक्सपेंसिव बहुत ज़्यादा है। तो चलें जी, अपनी वीडियो को करते हैं वाइंड अप। मेरे चैनल मून टेक को जल्दी से करते हैं सब्सक्राइब, और वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना है आप लोगों ने मुझे, ठीक है। इसके अलावा मून टेक पर बहुत अमेजिंग वीडियोज़ आने वाली हैं, आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच।